Good afternoon, students. Welcome to the class. Today I am going to discuss you about the core boxes and types of core boxes. What is a core box? What is the core and what is the core boxes? As you, I have discussed in the previous lecture with you all. And today I am going to discuss with you all about core boxes and types of core boxes. So let's start the topic. Actually, what is core? A core is a device used in casting process to produce internal cavities and reentrance angles. Basically, the core is a part of casting which produces the slots, internal holes, internal pillars, and more things, which as per the requirements of casting. So the core is actually the product we need into the casting or into the product, inner part, inner interior of the product. Okay, so this the core is normally a disposal item that is destroyed to get it out of the piece. Okay, actually core जो होता है core एक डिस्पोजल टाइप का होता है जो कि बाहर आ जाता है आफ्टर कास्टिंग इज कंप्लीटेड. कास्टिंग अगर कंप्लीट हो जाता है तो कोर को आप यू कैन पुट आउट द कोर फ्रॉम द कास्टिंग एंड यू कैन ब्रेक द कोर आफ्टर द कास्टिंग इज कंप्लीटेड और गॉट कंप्लीटेड. ओके, सो दे आर मोस्ट कॉमनली यूज इन सैंड कास्टिंग. बेसिकली सैंड कास्टिंग पे ही यूज किया जाता है कोर को. और देखा जाए तो तरह तरह का कोर्स होता है. तो बेसिकली कुछ कोर्स जितना टाइप्स का कोर है अभी, ठीक है, उस सब का डिस्कस किए हैं इस लेक्चर पे. चलिए स्टार्ट करते हैं. इट्स अ कोर बॉक्स. द पिक्चर शोज हियर द कोर बॉक्स. यू नो द कोर बॉक्स. व्हाट इज द कोर बॉक्स? कोर बॉक्स इज द स्ट्रक्चर by virtue of which you can made the core, you can made the sand, you can give the proper shape or desired shape what you need. Okay, you can give the proper and desired shape of the core and proper shape of the sand. Okay, so this box, these two types of splitting box are used to make a core. Okay, next, types of core boxes. Okay, first of all, what is it? Half core box. When the shape of the core is required is such that it can be prepared in identical halves, a half core box should be used. Okay, basically when you can use a individual one or the half one of the part, you can use the half core box when the shape of the core required is such that it can be prepared in identical halves. मतलब एक अलग identical halves, मतलब एक दूसरा कुछ, मतलब एक जोड़ बना रहे हैं उसमें से एक दूसरा हाफ एक बना रहे हैं. एक identical मतलब दोनों का एक जोड़ का एक दूसरा पार्ट, ठीक है. एक identical halves जब बनाना होता है ये फिर बना रहे होते हैं तो उसके लिए जो core box चाहिए होता है वो half core box यूज किया जाता है. ओके, then a half core box should be used. Okay, identical means I hope you can understand the meaning of identical halves. Identical halves means the one part of two. Okay, the one part of two matlab do part hai usme se ek part ka halves bana rahe hain aap, theek hai. Core box aapko chahiye, core chahiye us type ka half, ek one half ka, matlab dono mein se ek ka core box aapko chahiye, then half core box is implemented or appointed here. Next, a dump core box. If the core produced by the core box doesn't require any pasting, is complete in it, the box designed it referred to as a dump core box. Dump means the you have put it on a ready-made box. You have put it the produced core, or you have the core produced on a ready-made box
don't need to that dump it. Okay, actually डम्प कोर बॉक्स मतलब होता है, आप जो एक बॉक्स देख पा रहे हैं यहाँ पे, बॉक्स आप रेडीमेड है, ठीक है, डम्प कोर बॉक्स देख पा रहे हैं फिगर में, रेडीमेड है, उसमें आप जस्ट सैंड को रख दे रहे हैं, कोर जो प्रोड्यूस कर रहे हैं आप, ठीक है, और ज्यादा कुछ सपोर्ट और कुछ आपका अलग रैम्प करने की जरूरत नहीं, उतना ये करने की, ठीक है, रैम्प करने की जरूरत नहीं मतलब उतना भी नहीं, रेडीमेड है, यहाँ पर देख पा रहे हैं, एज यू कैन सी है कि रेडीमेड बॉक्स के ऊपर बाली जो बालू होता है उसको अगर सही से रख देंगे और प्रॉपरली रैम थोड़ा सा कर देंगे तो जो कोर निकल के आएगा, ठीक है, उसके बोलेंगे डम्प कोर बॉक्स। इफ द कोर प्रोड्यूस्ड बाय द कोर बॉक्स डजंट रिक्वायर एनी पस्टिंग एंड कंप्लीट इन इट, कोई इंडिविजुअल का जरूरत नहीं होता है, कोई एक्सटर्नल फीचर्स का जरूरत नहीं होता है, ओके, द बॉक्स डिजाइंड इज रेफर्ड टू एज डम्प कोर बॉक्स, तो इसको डम्प कोर बॉक्स बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है स्प्लिट कोर बॉक्स, व्हेन द कोर बॉक्स इज इन टू पार्ट्स एंड कंप्लीट टू कोर्स रिजल्ट इन सिंगल रैमिंग, एक रैमिंग से अगर सिंगल रैमिंग करने से अगर जो आपको कोर मिल जाता है जिस कोर बॉक्स से उसको बोलेंगे स्प्लिट कोर बॉक्स, द बॉक्स इज स्प्लिट कोर बॉक्स फॉर अलाइनमेंट ऑफ टू पार्ट, डबल पिन्स आर फिक्स्ड इन वन पार्ट एंड करस्पॉन्डिंग होल्स आर मेड इन द अदर, वन पार्ट्स मतलब एक पार्ट के एक पार्ट में जो डबल पिन होता है गाइड पिन होते हैं वो फिक्स रहता है और दूसरा जो पार्ट रहता है पार्ट बी और पार्ट यू कैन पुट योर नेम एनी यू कैन इफ यू वांट एनीथिंग, ओके, पार्ट ए और पार्ट बी व्हाट एवर यू वांट, तो एक पार्ट के आप मानिए पार्ट ए का बात करें तो पार्ट ए में एक डबल पिन फिक्स रहता है और पार्ट बी में उसका होल रहता है जो कि गाइडेड होल रहता है, इसमें गाइड होके वो इंसर्ट होता है, ठीक है, फॉर अलाइनमेंट ऑफ टू पार्ट डबल पिन आर फिक्स्ड इन वन पार्ट एंड करस्पॉन्डिंग होल्स आर मेड इन अदर पार्ट्स, तो ये है स्प्लिट बॉक्स कोर बॉक्स, इसमें स्प्लिट मतलब अलग अलग, ये दो देख पा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, दो अलग अलग पार्ट हैं, तो इसमें सैंड को रैम करके एक ही बार रैम करना होता है, एक ही बार रैम करके एक बार आप उसको अलग अलग हब्स में, ठीक है, अलग अलग हब्स में उसको बना सकते हैं, कस्ट कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट लेफ्ट एंड राइट कोर बॉक्स, व्हेन द कोर इज रिक्वायर्ड इन टू पार्ट्स एंड दे आर नॉट आइडेंटिकल, आपको ऐसा कोर चाहिए जिसमें आपको दो अलग अलग पार्ट में है बट दे आर नॉट आइडेंटिकल, सेम एंगल सेम साइड सेम सब कुछ सेम नहीं है, अगर दो पार्ट में कुछ सिमिलरिटीज नहीं है, ओके, आइडेंटिकल मतलब सिमिलरिटीज अगर नहीं है क्योंकि दो अलग अलग साइड का है, देन आपको क्या करना है, यू हैव टू गो फॉर द लेफ्ट एंड राइट एंड राइट कोर बॉक्स, ओके, टू डिफरेंट कोर बॉक्सेस ऑफ द हाफ कोर टाइप हैव टू बी प्रोवाइडेड फॉर ईच पार्ट ऑफ द कोर, सच बॉक्सेस आर कॉल्ड राइट हैंडेड एंड लेफ्ट हैंडेड, आपको राइट हैंड के लिए राइट हैंड कोर बनाने के लिए राइट हैंडेड आपको चाहिए होता है एंड लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड कोर बॉक्स चाहिए होता है, ओके, एज यू कैन सी हियर जो फिगर में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे स्क्रीन पे कि जो सिमिलरिटीज नहीं है अलग अलग है इसीलिए नॉन आइडेंटिकल बोर्ड यहाँ पे बताया जा रहा है, तो इसके लिए आपको लेफ्ट एंड राइट कोर बॉक्स का जरूरत होता है इस तरह का कोई कोर आपको बनाना है तो, ठीक है। स्ट्राइकल कोर बॉक्स, एक्चुअली जैसे कि स्ट्राइकल वर्ड ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस फ्यू लेक्चर्स, द टाइप ऑफ पैटर्न्स, ओके, तो व्हिच टाइप ऑफ पैटर्न्स यू कैन सी द ट्राइकल वर्ड, द स्केलेटन पैटर्न, स्ट्राइकल ऑफ बार और स्ट्राइक बार, स्ट्रिकल बार, स्ट्रिकल बार और स्ट्राइकल स्ट्राइक ऑफ बार, ओके, तो स्ट्राइक ऑफ बार मीन्स द एक्स्ट्रा सैंड्स ऑन द सर्फेस ऑफ द कोर बॉक्स रिमूव्ड बाय द स्ट्राइकल बार, दिस इज द स्ट्राइकल बार, यू कैन सी हियर माय रेड कर्सर अराउंड सराउंडिंग्स द स्ट्राइकल बार, मूव सराउंडिंग द स्ट्राइकल बार, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इसी को एक काट कल लकड़ी का टुकड़ा है, ठीक है, इसके मदद से क्या कर रहे हैं जो अपर का सैंड अपर सैंड है अपर लेयर द टॉप मोस्ट लेयर सैंड जो है जो एक्स्ट्रा सैंड है उसको आप स्ट्राइक करके हटा दे रहे हैं, ठीक है, और कोर को बराबर से मैचअप कर रहे हैं बॉक्स के साथ, तो दिस इज यूज्ड व्हेन द कोर इज रिक्वायर्ड टू हैव एन इरेगुलर शेप व्हिच कैन नॉट बी रैम्ड, ऐसा कोई शेप का हो जो कि रेगुलर नहीं है तो आपको रैम जब करना होता है तो रैम्ड बाय अदर मेथड, यू कैन रैम्ड विद दिस स्ट्राइकल बार,
Okay, in this case, the desired irregular shape is achieved by striking off the core sand from the top of the core box and the piece of wood called stickle board. And a stickle is cut to correspond exactly to the counter of the required core. जब आपको मतलब जैसा आपको शेप चाहिए उस हिसाब के आपका स्टिकल बोर्ड रहता है, जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, कर्सर को फॉलो कीजिए, आपका देखिए इस टाइप का आपको शेप चाहिए, तो इस टाइप का आपका स्टिकल बोर्ड भी है, तो स्टिकल बोर्ड से आप जितना आपको डेप्थ में चाहिए, जितना आपको हाइट में चाहिए, ठीक है, आपको अगर मानिए इसका डेप्थ कितना चाहिए, ठीक है, इतना अगर डेप्थ चाहिए तो उसके मानिए इतना तक चाहिए, तो आपको फिर रैम करते जाना है, उसके हिसाब से आपका शेप भी है, देख पा रहे हैं, यू कैन सी हियर द शेप ऑफ द स्टिकल ऑफ बार. ओके, तो इसी की मदद से आपको रैम करना होता है. एंड जो यू फॉर्म द शेप, यू गॉट द शेप फ्रॉम दिस स्टिकल ऑफ बार. ओके, तो इसी से आपको जो है कि आपका कोर बॉक्स उसमें फॉर्म दिया जाता है स्टिकल ऑफ बार की मदद से. तो ये कौन सा टाइप का बॉक्स हो गया, ये स्टिकल कोर बॉक्स हो गया, मतलब ये स्टिकल ऑफ बार एक रहेगा जिसके मदद से कोर बॉक्स फॉर्म होगा. ठीक है, तो इसके लिए मेन पार्ट जिसका स्टिकल ऑफ बार ही है, स्टिकल बार और स्टिकल ऑफ बार जो कुछ कह सकते हैं आप, तो इसमें जो बॉक्स में ये फॉर्म किया जाता है, जो जिस बॉक्स में ये कोर को फॉर्म किया जाता है उसका नाम है स्टिकल कोर बॉक्स. ओके, होप यू कैन अंडरस्टैंड ऑल दैट. नेक्स्ट, लूज पीस कोर बॉक्स. ओके, लूज पीस कोर बॉक्स क्या है, इन केस वेयर टू पार्ट्स ऑफ द कोर आर नॉट आइडेंटिकल, आप देख पा रहे हैं, यू कैन सी हियर, दो पार्ट जिसका आइडेंटिकल नहीं है, सिमिलरिटीज नहीं होता है, तो अलग अलग इसमें पीस के हिसाब से कोर बॉक्स में कोर बनाया जाता है. ठीक है, दे कैन बी प्रिपेयर्ड फ्रॉम ए सिंगल कोर बॉक्स. ओके, with सिंगल कोर बॉक्स विद द हेल्प ऑफ लूज पीसेस. तो ये देख पा रहे हैं, यू कैन सी हियर द लूज पीसेस और लूज पीस कोर, अलग अलग से यहाँ पे कोर बॉक्स किया हुआ है, अलग अलग से मतलब आइडेंटिकल्स दे आर नॉट आइडेंटिकल्स, एज दे आर नॉट आइडेंटिकल, सो यू कैन जनरेट द कोर्स, यू कैन प्रिपेयर द कोर्स विथ डिफरेंट और इंडिविजुअल कोर बॉक्सेस with the help of individual core boxes. Okay, so यहाँ पे देख पा रहे हैं कि अलग अलग कोर बॉक्स यहाँ पे दिया है, तो बेसिकली ये लूज पीस कोर बॉक्स में ही देखने को मिला जाता है, तो ये लूज पीस फॉर लेफ्ट हैंड कोर के लिए लूज पीस है. ठीक है, यहाँ पे देख पा रहे हैं अलग अलग से कोर स्लॉट किया हुआ है, जैसा आपको कोर चाहिए, क्योंकि दे आर नॉट, यहाँ पे डिस्कस्ड ऑलरेडी है कि दे आर नॉट आइडेंटिकल. ओके, वन पार्ट ऑफ द कोर इज प्रोसेस्ड बाय प्लेसिंग द लूज पीस इन द लेफ्ट हैंड प्रोसेस रिसेस एंड द अदर पार्ट शिफ्टिंग ऑन द लूज पीस ऑन द राइट हैंड रिसेस. देख पा रहे हैं कि अलग अलग से मतलब रिसेस किया हुआ है, होल स्लॉट किया हुआ है उसकी कोर के साइड की सबसे की सबसे, जो कि जो लेफ्ट हैंड है तो लेफ्ट हैंड जो रेसेस है उसमें उसको प्लॉट किया जाता है, एंड जो राइट हैंड रेसेस है, राइट हैंड कोर है, उसको राइट हैंड रेसेस में प्लॉट किया जाता है, एज यू कैन सी आर इन द फिगर. तो ये हो गया आपका लूज पीस कोर बॉक्स. इस टाइप अगर पैटर्न बनाना होता है, नॉन आइडेंटिकल कोर्स बनाने होते हैं, तो आपको लूज पीस कोर बॉक्स यूज करना पड़ेगा. ओके, तो ओके, थैंक यू सो मच. नेक्स्ट लेक्चर में मोल्ड एंड टाइप्स ऑफ मोल्डिंग एंड मोल्डिंग प्रोसेस लेके आएंगे.